तो दोस्तों आज जब मैं अपने सुल्तान से स्टंट कर रहा था तभी रोहित भाई का फोन आता है और रोहित भाई बोलते हैं कि अरे गुरुवीर भाई तुम्हारे आगे वाले और पीछे वाले दोनों मोस्टा टायर अमन भाई की गराज पर भेज दिया हूँ, जाकर सुल्तान में लगवा लो। फिर मैं बोलता हूँ ठीक है भाई। फिर मैं अमन भाई की गराज पर जाता हूँ। अमन भाई सुल्तान को गराज में ले जाता है और अमन भाई चारों मोस्टा टायर लगाने लगता है। थोड़ी देर बाद मोस्टा टायर लग जाते हैं। तो दोस्तों मोस्टा टायर देखने से पहले जो भी निशु भाई को दिल से चाहता है वो वीडियो को लाइक करे और कमेंट में ये वाला इमोजी कमेंट करे। और यह रहा सुल्तान का न्यू लुक।